सो गाइस आज हम जा रहे हैं एग्जॉस्ट लगवाने। जो सीडिया है लेंसर और एक जा रही है स्विफ्ट डीजल। एग्जॉस्ट लगवाने के लिए तो हम एक ही जगह रिकमेंड करते हैं, साइलेंसर हाउस, जहाँ से हमारी पहले गाड़ियों में भी एग्जॉस्ट लगा है। होंडा सिटी जो थी मेरी उसमें भी एग्जॉस्ट उनसे ही लगा था फुल सिस्टम। सीडिया में वो लगेगा फुल सिस्टम। और जो डीजल होती है गाड़ियाँ उनमें सिर्फ स्ट्रेट पाइप होता है, उनमें कोई फुल सिस्टम होता नहीं है। स्ट्रेट पाइप से ही आवाज़ आ जाती है। एंजॉय करो वीडियो को, लाइक कर देना और कमेंट भी करके बताना कि आपको क्या पार्ट अच्छा लगा वीडियो का, और शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ ताकि उनको भी पता चले कि एग्जॉस्ट में क्या क्या चीज़ें लगती है और कितने कितने का लगता है। लोअरिंग स्प्रिंग है, एयर फिल्टर है, मैं आपको वहीं जाके सारी चीज़ें दिखाऊंगा। ठीक है, परफॉर्मेंस पार्ट्स के अंदर डील करते हैं, जैसे लोअरिंग स्प्रिंग हो गया, KNN परफॉर्मेंस एयर फिल्टर्स हो गए, HPI के एयर फिल्टर्स हो गए। बेसिकली जो मेन काम है वो हमारा कस्टमाइज एग्जॉस्ट।